अच्छा बॉयज़, अभी हम लेके आए हैं कंपाउंड पॉलिश रबिंग कंपाउंड। जो यहाँ पे ये वाला निशान हुआ है ना, इस पर लगा के चेक करते हैं क्या ये निशान इससे ख़त्म होता है कि नहीं होता। लेट्स ट्राई। फिर उसके बाद इन लाइटों पे लगाएंगे। अभी तो लाइटें साफ़ हैं, लेकिन इसके लगाने के बाद और भी ज़्यादा शाइन बेहतर हो जाएगी। आप चेक करें बॉयज़, ये लगाइए सिर्फ, और इसके साथ ये सारा निशान ख़त्म हो गया। बस एक ये रह गया, ये तो गेड़ा है, जैसे नहीं होगा ये होगा कटिंग क्रीम के साथ होगा। ठीक, अभी लाइटों में लगाते हैं और गाड़ी साफ़ हो जाएगी, लाइटें भी साफ़ हो जाएंगी। ये चेक करें, दोनों लाइटें आपके सामने हैं। वो वाली लाइट जो है ना, वो थोड़ी सी डल हुई भी है, ठीक है। उस पर मैंने अभी कटिंग क्रीम नहीं की, इस पर की है, तो इसका आप शाइन चेक करें कैसे बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई है। और उसकी हालात देखें, मैं आपको थोड़ा ना करीब से दिखाता हूँ। ये फ़र्क है इनमें कि एक दफ़ा ये लगा दें तो लाइटें सही तरह साफ़ हो जाती हैं बाइट से। वैसे बस गाड़ी का ना आरपीएम यहाँ पे ही होना चाहिए, 900 पे या 800 पे होना चाहिए गाड़ी का आरपीएम। उससे ये होता है फ्यूल एवरेज जो है ना वो अच्छी होती है। मेरी गाड़ी जब मैं एसी ऑन करता हूँ तो वो ऊपर चला जाता है, तो एसी के साथ ज़ाहिर बात है थोड़ा सा 1000 से ऊपर ही रहता है। तो वैसे गाड़ी का ना नॉर्मल यहाँ तक ही होना चाहिए अगर फ्यूल एवरेज आपने लेनी है तो। वैसे आज बारिश हुई है सुबह के टाइम ना, मेरा भी मूड था कि बारिश होती, हम इसको गाड़ी को लेके जाते किसी अच्छे व्यू पे और इसके ना एक थोड़े से शॉर्ट्स बना लेते, लेकिन चलो इस मौसम में भी बना लेंगे। तो ये देखें लाइटों पे मैंने किया है जो है ना वो कटिंग क्रीम मारी है ना, उसके साथ कितनी साफ़ सुथरी हो गई हैं। तो अभी चलते हैं, पहले अपने इधर हमारे पास ही एक है पॉइंट सा, वहाँ पे चलते हैं और वहाँ पे इसके थोड़े से सिंपल से कुछ शॉर्ट्स लेते हैं। देखेंगे अगर टिकटॉक के लिए भी कोई वीडियो वगैरह बन गई तो गुड हो जाएगा। बाकी आप लोग टिकटॉक पे भी फॉलो कर लो, इंस्टा पे भी फॉलो कर लो, दोनों पे। टिकटॉक पे तो मेरे हिसाब से पहले अपडेट जाती है जो भी होता है गाड़ी के साथ, तो आप लोग वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर लो। यहाँ पे स्क्रीन पे आप लोगों को नज़र आ ही रहा होगा। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू एन अदर वीडियो एन अदर व्लॉग। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपका आज का दिन अच्छा गुजरा होगा। हाँ भाई, आल्टो वाले किधर जाने ही बता जल्दी। अच्छा बॉयज, आप लोगों के साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करनी थी। अक्सर बंदे मुझसे पूछते हैं कि आपकी जो गाड़ी के टिंटेड विंडोज़ हैं इन पे आप कैसे चला लेते हो गाड़ी। बॉयज़ वैसे तो पूरा साल डेढ़ हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। पुलिस वालों ने रोका भी है एक दो दफ़ा, लेकिन उन्होंने कुछ कहा नहीं है, क्योंकि जो है ना हमारे पास थोड़ी सी अथॉरिटी है, बड़ा भाई है मेरा उसके पास। लेकिन कल हमें फिर पुलिस वालों ने रोका। वैसे तो चलान का मसला नहीं है, चलान करना है करें, आप लोगों के सामने यहाँ पे क्लिप भी शो हो रहे होंगे, तो चलान करना है भाई साहब, बेशक करो चलान, नो प्रॉब्लम। लेकिन जब फैमिली बैठी हो तो फिर कल मुझे पुलिस वालों ने रोका है, फैमिली मेरे साथ थी, क्योंकि बातों में लगा गई ये कार्ड दिखाएं, वो करें, ये करें। भाई तूने चलान करना तो सीधा चलान करके जी तेरे विंडोज़ आ रहे हैं, ठीक है तू चलान करना चलान कर। खैर चलान मैंने करवा लिया, 500 का चलान, कोई बहुत ज़्यादा कोई चलान शान नहीं है इसका, तो वो कोई इशू नहीं है। बाकी हम लोग इस वक्त बड़े ही प्यारे इस वक्त पॉइंट पे जा रहे हैं, व्यू पॉइंट आएगा। हाय हाय हाय, ये हमारे बैक पे ना एक नई सोसाइटी बन रही है। तो मैं अक्सर जब यहाँ पे गाड़ी की कोई वीडियो वगैरह शूट करनी होती है, देखें कितनी मतलब कि ना पुरसकून है। कोई इस वक्त कोई बंदा नहीं है, ना कोई बंदे की तादाद है। अभी टाइम हुआ होगा कोई 12-1 का टाइम। तो हम लोग ना
सोचते हैं कहाँ पे गाड़ी लगाएं, वो आगे वहाँ पे ले चलते हैं, वहाँ पे कोई बंदा नहीं होगा, यहाँ तो फिर मेन है। तो कल आपका भाई पुलिस वालों कैसे चढ़ गया था, तो खैर 500 के चलान करा के हम लोग आ गए। 5-6 हज़ार के शीशे हैं जो टिंटेड हुए हुए हैं, उससे बेहतर आप चलान करवा लो, वो सबसे बेस्ट रहेगा ऑप्शन। तो यहाँ पे लगा देते हैं गाड़ी खूबसूरत सी करके, ऐसे ऐसे करके, ये 1 सेकंड ऐसे, ये बस। अब आप लोग शॉर्ट्स एंजॉय करो और बताना फिर कैसे लगे हैं। बाहर तो बड़ा अच्छा मौसम है यार, अंदर है मैं गर्मी में पिस रहा हूँ, बाहर ही बंदा करे। वैसे आपस की बात है, ये जो फॉग लैम्प लगे हुए हैं ना, इनकी बेशक नाइट के टाइम इतना कोई अच्छा खास कोई थ्रो नहीं है या कोई इतनी अच्छी खास इनकी कोई लाइट नहीं है। मैंने अभी तक जो लगा के रखे हुए हैं उसकी वजह सिर्फ यही है कि जो इसके रिंग मज़ा करवाते हैं ना, ये देखें अब दिन के टाइम पे इसके रिंग इतना मज़ा करवा रहे हैं, तो आप लोगों को यहाँ से आइडिया हो रहा होगा कि ये रिंग कितने मज़े के हैं। अगर इसके अंदर अच्छी हाई किस्म की LED अगर उन्होंने लाइट लगा के दी होती ना, तो मैं कहता मैं कभी भी इसको चेंज ना करवाता। खैर अभी भी नहीं करवा रहा, क्योंकि ठीक है लगे हुए हैं मुझे, कोई मेरी जो LED लगी हुई है हेडलाइट में वो ही इतनी बेहतरीन है कि मुझे नीचे फॉग लैम्प की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अब आप यहाँ से देखेंगे कोई भी ज़ाहिर बात पुलिस वाला होगा, वो रोकेगा तो सही यार, कहेगा कि यार तूने, मैंने जो कल उतर साथ ही मुझे कहता है यार बेटा बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है, आपने शीशे टिंटेड रखे हुए हैं। मैं जो है ना वो सारे आती है, क्या नाम है, धूप आती है, उस वजह से करवाए हुए हैं, वरना इसका कोई इतना इशू नहीं है। तो कह रहे थे नहीं बेटा ये बहुत गलत बात है, मैंने कहा अच्छा चलें, आपने चलान करना आप करें चलान। तो खैर ये इसकी साइड प्रोफाइल है गाड़ी की, बहुत दफ़ा देखी है आपने, बहुत दफ़ा भी शॉर्ट्स इंजॉय करो बस। आपके भाई की किस्मत ऐसी है कि सारे दिन से बारिश का मौसम बना हुआ था, अभी मैं निकला हूँ तो धूप निकलना शुरू हो गई है। लाओ हिसाब चेक करो यार क्या सीन है। चलो बहुत हो गया, इतने ही होते हैं आज के शॉट, बहुत आज इतना ही, कुछ एंजॉय करें बस। और सीन ये है कि अभी हमने नाश्ता भी नहीं किया हुआ, जाते हैं जाके नाश्ता लेते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, फिर POV ड्राइव देखनी है कि नहीं देखनी, जल्दी बताओ। देखनी है, दिखा देते हैं, चलें POV ड्राइव देखें, आप इंजॉय करें। अगर मैं आपको इस वक्त ये गाड़ी के हालात दिखाऊं ना, तो आपको, आप जंगली हो यार, क्या करते हो देखें कितना गंद पड़ा हुआ है, इधर भी ये सारे इसके ये पड़े हैं, इधर कप पड़ा हुआ है, इधर छोटे बच्चे का खिलौना पड़ा हुआ है, मेरी भांजी है उसका पड़ा हुआ है ये। तो ये सारी चीज़ें भी फिर आपको ना साथ साथ जो है देखनी पड़ती हैं। खैर ये करवाएंगे साफ इंशाल्लाह। अभी बारिशें आ गई हैं, इस वजह से मैंने अभी कोई इसका काम नहीं करवाया। अभी फ़िलहाल ऐसा ही POV ड्राइव इंजॉय करें, क्योंकि मेरे पास कोई वो है नहीं, क्या कहते हैं, जिस पे हम कैमरा लगा सकें, तो इस वजह से ना मैंने अपनी साथ वाली सीट पे जो है ना वो एडजस्ट कर लिया। अब अल्लाह करे सही चलता रहे, वैसे तो उम्मीद तो है सही चलेगा। हाँ जी, अब मैं नज़र आ रहा हूँ आप लोगों को कि नहीं आ रहा नज़र आ रहा हूँ बस, ठीक है। ये स्टीयरिंग और गियर वगैरह नज़र आ रहे हैं। अच्छा भाई, एक बंदा कहता है जी कि आप अपनी गाड़ी का जो है ना वो क्या कहते हैं, रूफ ब्लैक कर दो। एक बंदा नहीं, बहुत सारे बंदों ने कहा रूफ ब्लैक करो, स्पॉइलर लगवाओ, लेकिन स्पॉइलर मैं उम्मीद है लगवा लूँगा। रूफ ब्लैक का नहीं मैं कह सकता कि मैं रूफ ब्लैक करवाऊँ कि ना करवाऊँ। फिर बंदे कहते हैं जी कि आप जो है ना वो 15 इंच के रिम लगवाओ। आप बताओ यार, जो फैमिली यूज़ गाड़ी है उसमें मैं 15 इंच के कैसे रिम लगवाऊँ? मेरा लॉन्ग इतना जाना होता है, तो मैं उसको कैसे फिर जो है ना वो रिम लगवा लूँ। थोड़े नीचे कर देते हैं, बाकी अब भी ड्राइव इंजॉय करो।
बहुत ऐसे नीचे जाती है रोड। तो मैं आते वक्त यहाँ से नहीं चिराग लेके आता, मैं क्या हमें गाड़ी का जोर ही लगाना, साइड से मैं दूसरी गलियों से होके आ जाता हूँ, लेकिन बाद के टाइम यहाँ से ही गुजर जाते हैं हम लोग। माशाल्लाह वैसे मेरी गाड़ी की पिक बहुत बेहतरीन है, ये मैंने एक हिसाब लगाया है। यकीन करें व्लॉग बनाता था ना, आपकी सोच थी ये अभी रिसेंटली गाड़ी क्योंकि मेरे पास होती नहीं थी, तो व्लॉग फिर बंदा गाड़ी का ही बनाए अच्छा है, फिर मुझसे वो दूसरी तरह के व्लॉग नहीं बनते। ये घूमने फिरने वाली, जितना मैं हालांकि घूमता फिरता हूँ ना, तो उस तरह के व्लॉग मुझसे नहीं फिर बनते। बंदा घूमने फिरने जाए फिर इंजॉय नहीं होता ना, फिर बंदा कैमरा ही उठा के बैठा रहता है। अभी यहाँ से अपने लिए नाश्ता ले लेते हैं, फिर चलते हैं घर की तरफ। एक पराठा, अभी हम देखते हैं पीओवी ड्राइव कैसी बनी है। ये ना हो जो मैं बातें करता हूँ वो भी आपको आवाज़ ना आई हो, चेक करते हैं। अभी ये इधर पराठा ले रहा हूँ और मैं अभी वो जो मैंने पीओवी ड्राइव वीडियो बना रहा था उसमें मैंने नोट किया कि बहुत सारी वाइब्रेशन है, टू मच वाइब्रेशन सीट, क्योंकि सीट के साथ यहाँ पे मैंने मोबाइल एडजस्ट किया हुआ था, तो जाहिर बात है वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा थी, तो जिसकी वजह से ना वीडियो ऐसे शेक हो रही है। तो वो पता नहीं है मैं वीडियो में ब्लॉग में डालता भी हूँ कि नहीं डालता हूँ, चलो है जैसा भी हो, इग्नोर करना आपने, कमेंट में ये नहीं करना ये कैसी पीओवी ड्राइव है ये क्या, मेरे पास क्योंकि है नहीं वो मोबाइल रख के चलाने वाला, ठीक है, वरना एक यहाँ पर लग जाता है माथे पे, वो मैं सोच रहा हूँ वो मंगवा लेता हूँ, दराज से ऑर्डर कर देते हैं, फिर पीओवी ड्राइव वीडियो बनाया करेंगे आप लोगों के लिए, अगर आप लोग चाहते हो कि मैं पीओवी ड्राइव वीडियो बनाया करूँ। अच्छा जी बॉयज़, हमारा आ गया पराठा, ये चेक करो। अब चलते हैं घर की तरफ और व्लॉग को भी एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे एक दफ़ा घर जाके। और बस आज का छोटा सा जो व्लॉग है ना वो यही था कि बस मैंने कहा आप लोगों के साथ ना एक ज़रा गपशप हो जाएगी, थोड़ी सी पीओवी ड्राइव वीडियो आप इंजॉय कर लेंगे। और वैसे तो कहते हैं मैं इस तरह भी बना सकता हूँ पीओवी ड्राइव, वो तो मुझे मसला नहीं है, लेकिन मेरे मोबाइल में ना वो वाइड एंगल कैमरा नहीं है। अगर वाइड एंगल कैमरा होता ना तो फिर यकीन करें जो मज़े की वीडियो बननी थी ना, आप लोगों ने कहना था वाह चस्सी आ गई। तो वैसे भी मुझे इस तरह के शॉर्ट्स बनाने का ना बुरा वो मज़ा आता है, मेरा दिल करता रहता है मैं ऐसे शॉर्ट्स बनाऊँ, पर मेरे पास ना वो एक्सेसरीज नहीं होती कि मैं जो है ना उस तरह की वीडियो शूट करूँ। लेकिन इंशाल्लाह आगे कोशिश करेंगे, अगर आप लोगों को पसंद आएगी वीडियो। तो अभी मैं सही इस वक्त तंग गलियों से गुजर रहा हूँ। जब से ये रन लगवाया ना मज़ा ही आ जाता है एक दफ़ा बंदे को, किधर जाना है यहाँ। वैसे गाड़ी की वाइब्रेशन नहीं है इतनी, लेकिन कैमरे में पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा जो है ना वो शेक, क्योंकि गाड़ी चलती है एक वो भी हिलता है कैमरा, उसके बाद वाइब्रेशन जो है ना बहुत ज़्यादा आ जाती है। अभी इस वक्त मैं दूसरे गियर में आरपीएम आपका सामने, और कैसे गाड़ी उठ रही है एक दफ़ा बता रही है कि हाँ भाई तू पाँव दे मैं भागूंगी, वही सीन है ना। तो मॉडिफिकेशन पे यार काम होते रहेंगे इंशाल्लाह, आगे आप लोग ब्लॉग देखेंगे मज़ा आएगा पूरा। चाचा किधर आ गए हैं, तो बस उम्मीद है फिर यार आप लोगों को ये वाला व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाजमी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, मज़े की वीडियो में। आजकल ना मेरी ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, उसकी भी वजह ये है कि
क्योंकि भाई मेरे की अब कुछ टाइम के बाद शादी है, तो वो भी फिर एक जो है ना वो घर वाले डेली शॉपिंग पे जाना है, तो आगे पीछे ये वो। कल इतवार वाले दिन मैं वॉक-एंड गया था, वहाँ पे भी अपने 1-2 भाई हैं, उन्होंने देखा मुझे लेकिन मिलने नहीं आए। मिल लिया करो, अरे कोई नहीं, मैं कौन सा कोई बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हूँ। तो उनके बाद में मुझे मैसेजेस आए कि हमने आपको कल देखा वॉक-एंड में, तो बड़ा अच्छा लगता है जब यार कोई इस तरह पहचान लेता है। और ये तो आप लोगों का प्यार है। बाकी मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।